अस्सलाम वालेकुम साथियों, ये गाड़ी बन चुकी है गौरी वेल्डिंग शॉप में। बहुत रानी को सजा के रखी है। ये देखो बहुत शानदार गाड़ी है एकदम। बहुत ये गाड़ी वाला बहुत पैसे लगाए इस गाड़ी पे। KKF इस गाड़ी पे तरह तरह की लाइटें हैं, नीचे ऊपर ये देखो इधर भी लाइटें लगे हुए हैं। और जंगला माशाल्लाह सुभान अल्लाह बहुत अच्छा जंगला बना हुआ है। ये देखो हमारे बनाने वाले तो यही है। आप और दिखाएंगे, ये सब लगे हुए हैं। ये देखो साइड वाला सेफ्टी गार्ड, वो देखो जलरी कंप्लीट गाड़ी जुड़ी हुई है, आज निकलेगी, रेडी है एकदम। ये पेड़ी भी बने हुई है। बहुत गाड़ी की बहुत लुक फैशन है, एकदम शानदार है। ये देखो टूल अप है, एकदम शानदार गाड़ी है। तो अगले ब्लॉग में आपको गाड़ी बाहर निकाल देंगे।